कफ, कोल्ड एंड इम्यून सपोर्ट के लिए ये चूर्ण यूज़ किया जाता है। बेहड़ा चूर्ण कहते हैं इसको, बिभितक भी कहा जाता है ट्रेडिशनली। ये प्राइमरीली हेल्दी रेस्पिरेटरी फंक्शन को प्रमोट करता है, कफ दोष को बैलेंस करता है। ये त्रिफला पाउडर के फॉर्मुलेशन में भी यूज़ किया जाता है, एक मेन इंग्रेडिएंट रहता है। इस बिभितक चूर्ण का मेन इंग्रेडिएंट बेहड़ा ही है। थ्रोट डिस्कम्फर्ट, नेचुरल इम्यूनिटी सपोर्ट, कफ बैलेंस, रेस्पिरेटरी वेलनेस को प्रमोट करता है। जो लोगों को सीजनल कफ, कोल्ड, बार बार इम्यूनिटी इश्यूज रहते हैं, थ्रोट इरिटेशन या म्यूकस एक्स्ट्रा एडिशनल म्यूकस एक्सेस रहता है, वो ये प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हैं। जिनको आयुर्वेदिक सपोर्ट चाहिए कफ, कोल्ड, सर्दी, खांसी वगैरह में और कफ रिलेटेड जो इश्यूज़ रहते हैं, इसको रात को गर्म पानी के साथ लिया जाता है और या फिर हनी के साथ भी ले सकते हैं। थैंक यू।